अरे वाह, कितने बेबी डॉल हैं। ये देखो, दो बेबी। वाह, अरे इनका तो घर भी है। एक बेबी का घर ये है, एक बेबी का घर ये है। अरे वाह, कितने प्यारे प्यारे टॉयस हैं। अरे ये तो डोरेमोन भी है, छोटा भीम भी है। ये क्या, ये कौन है? ये तो मिक्की माउस लग रहा है। अरे वाह, ये तो रैबिट तोता भी है। ये तो ढोल बजाने वाले भी हैं, ये तो ढोल बजाने वाले भी हैं। वाह, अब ये ढोल बजा के दिखाएंगे। इसको ढोल बजा। वाह, देखो कितना ब्यूटीफुल, तीनों बजा रहे हैं। अरे वाह, कितना मजा आ रहा है ढोल बजाने में। ये देखो डोरेमोन, ये मिक्की माउस, ये छोटा भीम। अरे अरे अरे, क्या करोगे? रुक जाओ रुक जाओ, ये तो थक ही नहीं रहे हैं अब तो बजाते बजाते। ये देखो, वाह, ये तो थक ही नहीं रहे हैं, अब तक नहीं थक रहे हैं। वाह, चलो रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। नहीं, अभी नहीं रुकना, मना कर रहा है छोटा भीम, तो नहीं रुकेंगे हम। डोरेमोन भी मना कर रहा है, मिक्की माउस भी मना कर रहा है नहीं रुकने के लिए। अरे अरे, अब तो आराम आराम से बजा रहे हैं क्योंकि थक गए हैं अब तो ये। वाह, ये देखो, अब थक चुके हैं, अभी आराम से बैठ गए हैं। अब बेबी के घर देखेंगे। ये बेबी के घर। अरे वाह, इसमें ताला चाबी भी है। ये बेबी का घर है। ये देखो, इसमें सोते हैं ये रोज के रोज। ये वाह, इसको खोलेंगे, हम इसके अंदर देखेंगे क्या हुआ है। देखो, ताला चाबी, कभी बेबी के घर में कोई आगे चोरी कर ले, ये देखेंगे। ये देखो बेबी के घर, देखो खोलेंगे, मैं भी ताला हटाया था हमने। खुल जाओ खुल जाओ खुल जाओ। ये देखो, बेबी का गेट खोलेंगे हम। बेबी तो इसमें सोती है। कितना बड़ा घर है बेबी का। ये देखो, वाह, कितना। अब दूसरे बेबी के घर देखेंगे, दूसरा बेबी का घर। अरे दूसरा बेबी का घर तो पीछे है, इसमें भी ताला लगा हुआ है। ये देखो, दूसरा बेबी का घर पीछे है, इसको आगे लेगा, बेबी सोने के लिए आएगी। ये देखो, वाह, अब बेबी के और टॉयज देखेंगे हम। ये देखो, बेबी के और टॉयज, कितने प्यारे प्यारे टॉयज हैं। ये तो गिलहरी है, ये तो गिलहरी है। वाह, अरे ये कितनी सुंदर बेबी है, ये तो इनकी फ्रेंड है। देखो, ये तो हंस रही है। वाह, कितनी सुंदर बेबी है। ये उससे भी सुंदर बेबी, इन्हें तो कैप लगाई हुई है। ये देखो कैप। वाह, ये देखो, इसने भी कैप लगाई हुई है। वाह, ब्यूटीफुल। कितना मजा आ रहा है टॉयज में, देखो।